हमारे जो जॉइंट है उसमें कट कट की आवाज़ आ रही है, हमारे पॉपिंग साउंड आ रहे हैं और हमें चलने फिरने में भी दिक्कत है, हमें सीढ़ी चढ़ने में दिक्कत है। इस कारण जान लेते हैं पहले ये होता क्यों है। तो जो है हमारी एजिंग, अगर हमारी एज बढ़ रही है तो हमारी जो मांस मसल्स हैं वो भी कम हो जाते हैं, इस वजह से भी हमें ये प्रॉब्लम आती है। तरीके से आप डाइट नहीं खा पा रहे तो इस वजह से भी आपको प्रॉब्लम आनी स्टार्ट हो जाती है। और नंबर तीसरा कारण, तो सभी भाइयों को मेरा राम राम। आप देख रहे हैं MFS न्यूट्रिशन और मैं आपका होस्ट अमित। तो कई भाइयों का मेरे पास डेली मैसेज आता है, भैया हमारे जो जॉइंट है उसमें कट कट की आवाज़ आ रही है, हमारे पॉपिंग साउंड आ रहे हैं और हमें चलने फिरने में भी दिक्कत है, हमें सीढ़ी चढ़ने में दिक्कत है। इस तरह की ढेरों समस्याएं मेरे पास मैसेज करते हैं लोग। तो मैंने अब इस पे सोचा भी मैं एक वीडियो बनाऊं। हम जो कारण जान लेते हैं पहले ये होता क्यों है। तो जो है हमारी एजिंग, अगर हमारी एज बढ़ रही है तो हमारी जो मांस मसल्स हैं वो भी कम हो जाते हैं, इस वजह से भी हमें ये प्रॉब्लम आती है। नंबर 2 है, जैसे आपको डाइट आपकी ठीक नहीं है, उसके अंदर कैल्शियम या विटामिन की कमी है, आपके न्यूट्रिशन अच्छा नहीं है आप डाइट में। दूसरा कारण यह है कि आपकी डाइट रिच प्रोटीन नहीं है और अच्छे तरीके से आप डाइट नहीं खा पा रहे, तो इस वजह से भी आपको प्रॉब्लम आनी स्टार्ट हो जाती है। और नंबर तीसरा कारण हो गया, आप अगर डेली एक्टिविटी ज़्यादा कर रहे हैं या इंटेंस वर्कआउट कर रहे हैं या कर रहे हैं जिसमें इंटेंसिटी ज़्यादा है, तो उसकी वजह से भी आपको ये प्रॉब्लम फेस करने को मिलती है। चौथा कारण है, जैसे आप ओवरवेट हैं, आपका वेट आपके वेट से भी 10-20 केजी ऊपर है या 50 केजी ऊपर है, कईयों का तो 50-50 केजी ऊपर है, तो इस वजह से भी ओवरवेट होने की वजह से भी उनको जॉइंट में प्रॉब्लम आनी स्टार्ट हो जाती है। तो ये तो हो गए इसके कारण की बात। हम इसको करते हैं प्रिवेंट करने की बात भी। हमें इससे प्रिवेंट करने के लिए क्या करने हैं, इसको आपने डाइट अच्छी लेनी है, आपने एक्सरसाइज करनी है, थोड़ा वॉकिंग वगैरह कर लीजिए, जिससे आपकी ये इन्फ्लामेशन कम होगी। अगर इससे नहीं होती तो इसके लिए हम सप्लीमेंट्स ऐड करते हैं, जैसे कैल्शियम हो गया, मैग्नीशियम हो गया और कॉपर हो गया और विटामिन D3 हो गया और K2 हो गया। तो इस तरह के हम सप्लीमेंट्स यूज करते हैं। तो बचाव के लिए हम कैल्शियम लेते हैं। कैल्शियम में हर बंदे की रिक्वायरमेंट है 1000 mg। जो नॉर्मल पर्सन है, एथलीट की थोड़ी अलग होगी क्योंकि वो इंटेंस वर्कआउट करते हैं, उनका प्रोटीन और उनकी कैल्शियम और विटामिन की रिक्वायरमेंट भी नॉर्मल आदमी से ज़्यादा होती है। अकेला कैल्शियम लेने से बात नहीं बनेगी, कैल्शियम के साथ साथ आपको मैग्नीशियम, K2 और D3 भी लेना चाहिए। और इसके लिए आपको अलग अलग टैबलेट लेने की कोई ज़रूरत नहीं। मैं आपको एक प्रोडक्ट दिखाना चाहूँगा। मेरे पास एक प्रोडक्ट है जिसमें कैल्शियम है, मैग्नीशियम है और विटामिन D है और विटामिन K2 है। और सबसे पहले हम बात करेंगे कैल्शियम का। कैल्शियम का क्या काम होता है? कैल्शियम का काम होता है हमारी बोन को प्रिवेंट करना, हम उनको स्ट्रॉन्ग बनाए रखना। अगर आपको कैल्शियम की डेफिशिएंसी है तो क्या होगा, आप गिरेंगे और आपको जल्दी से फ्रैक्चर हो जाएगा। कैल्शियम की डेफिशिएंसी का तो ये है। और मैग्नीशियम और D3 का क्या है, आपकी बोन कमजोर होने लग जाएंगी, आपकी बॉडी में कैल्शियम लेवल कम हो जाता है तो आपको ऑस्टियोपोरोसिस होने की डर रहते हैं। तो इससे हड्डी कमजोर हो जाती है और आपके लिगामेंट हो गए, आपके जो जॉइंट के पास में जो फ्लूइड होता है वो भी उम्र के साथ कम होने लग जाता है। इस वजह से आपको जॉइंट्स में दिक्कत आने लग जाती है। तो कैल्शियम का काम तो ये है। तो आपको कैल्शियम पर डे 1000 mg लेना चाहिए ही चाहिए, तो ही आपको फायदा होगा। फिर नेक्स्ट बात कर लेते हैं हम मैग्नीशियम की। मैग्नीशियम क्या काम करता है, आपके जो जॉइंट्स में लुब्रिकेशन है या आपकी फ्लूइड्स है उसको बढ़ाने का काम करता है। जो विटामिन K2 है वो आपकी इन्फ्लामेशन को तो कम करता ही है, साथ में आपके मसल्स को भी प्रिवेंट करता है और उसमें जो क्रैम्प्स आते हैं उसको क्रैम्प्स आने से बचाता है। और D3 का क्या काम है, जैसे अब ये बोतल है, इसके ऊपर कैप लगी हुई है, अगर हम इसमें पानी डालेंगे तो नहीं डलेगा, और अगर हम इसकी कैप को खोल देते हैं और इसमें पानी डालते हैं तो इसमें डल जाएगा। तो यही काम D3 का है। D3 का काम आपकी बॉडी में जितने भी आपके कैल्शियम है, मैग्नीशियम है, इसको सारी जगह एक्सप्लोर करने का काम है, इसको वहीं तक पहुंचाने का काम है। D3 का काम आपकी बॉडी में सभी विटामिन को उन्हीं जगह पहुंचाना है जहां उनकी जरूरत है। तो ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज लाइक सब्सक्राइब दिस चैनल ताकि मेरी मोटिवेशन बनी रहे। थैंक यू।